ये जालौन ज़िले में स्थान है। और जालौन ज़िले का कौन सा स्थान है ये? रोमस का लोमस ऋषि का स्थान है। हाँ। और जमुना के किनारे हमारे कुछ जो भेड़ बहुत पुराना चरवाहे जो हैं वो अपना जंगल में बकरी चरा कर के जंगल का असली आनंद तो यही उठा रहे हैं। जंगल का असली आनंद तो यही उठा रहे हैं हमारे जो चरवाहे हैं। ये जंगल में मंगल की अनुभूति। जंगल में मंगल की अनुभूति। दीवारी को अपने स्थान पकड़ लिया। अब काढ़े हैं कब है? सेव बर्तन। हाँ, सेव बर्तन से काढ़े हैं, टोलो नहीं काढ़े। आज आप